दोस्तों क्या होगा अगर वॉशिंग मशीन के अंदर पटाखे फट जाएं तो सबसे पहले इस वीडियो का क्रेडिट जाता है पावर टेस्ट नाम के यूट्यूब चैनल को। सबसे पहले इन्होंने एक वॉशिंग मशीन ले ली जो फुल्ली वर्किंग थी और फिर इतने सारे पटाखों को जब बारी बारी करके डाला गया तब आप देखें वॉशिंग मशीन का क्या हाल होगा। तो सबसे पहले जब इस छोटे पटाखे को डाला गया तब वॉशिंग मशीन का कुछ ज्यादा नहीं बिगड़ा। फिर जब इस ग्रेनेड की तरह दिखने वाले बम को डाला गया तब इसने तो वॉशिंग मशीन के अंजर पंजर ढीले कर दिए। अब बारी आती है इससे थोड़े बड़े पटाखे की और फिर जब इससे बड़े पटाखे को डाला गया तब इसने तो वॉशिंग मशीन की कमर ही तोड़ के रख दी। और फिर जब सबसे भयंकर वाले पटाखे को वॉशिंग मशीन के अंदर डाला गया तब इतना तगड़ा फटा कि वॉशिंग मशीन का तो काम तमाम हो गया और उसके चितड़े चितड़े उड़ गए।